श्रेयस अय्यर ने उठाया एक बड़ा कदम। जी हाँ दोस्तों, नेकी के काम में श्रेयस अय्यर ने अपना हाथ बढ़ाया। पंजाब में जैसे सभी लोगों को पता होगा, पंजाब में एक बहुत बड़ी बाढ़ आई है जिसके कारण बहुत जगहों पे नुकसान पड़ा है, लोगों को खाने का नहीं है, बहुत जने तकलीफ में है। तो श्रेयस अय्यर ने उनको अपना मान के रेस्क्यू टीम की मदद से खाना पहुंचाया, कहीं ना कहीं और सारी इक्विपमेंट्स पहुंचाए, नेसेसरी जो चीज़ें थी वो सारी पहुंचाई। कहीं ना कहीं ये जताता है कि आप भले एक अच्छे फॉर्म में हो या ना हो, आपका एक करियर अच्छा जा नहीं रहा हो कि नहीं, बट अगर आप किसी की मदद कर सकते हो तो आप ज़रूर करें, क्योंकि ऊपर वाला सब देखता है। तो कहीं ना कहीं श्रेयस अय्यर को भले टीम इंडिया में जगह नहीं मिली, बट उन्होंने नेकी करना नहीं छोड़ा। और जब पंजाब में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, जहाँ बड़े बड़े स्टार्स उनको मदद करवा रहे हैं, वहाँ पे श्रेयस अय्यर भी पीछे नहीं रहे। उन्होंने अपने वहाँ के लोगों को अपना माना और कहीं ना कहीं रेस्क्यू टीम भेजाई, नेसेसरी इक्विपमेंट भेजाई। आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इसके ऊपर? श्रेयस अय्यर की यही नेकी की वजह से उनको टीम इंडिया में जगह मिलनी चाहिए, मुझे कमेंट करके बताएं।